हेलो दोस्तों, आज हम आपके सामने लेके आ गए हैं नया वीडियो बूट स्टोन 1500 रिव्यू। 1 ईयर्स यूज़ करने के बाद इसका रिव्यू देंगे हम आपको। चलिए शुरू करते हैं बूट स्टोन 1500 का फुल रिव्यू। इस वीडियो में आपको फुल रिव्यू मिलेगा और इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसका बिल्ड क्वालिटी, बैटरी बैकअप कैसे है, कितना स्पीकर अच्छा है या बुरा है। हम 1 ईयर यूज कर चुके हैं इसे, हम आपको बताएंगे लेना चाहिए या नहीं। इसलिए इस वीडियो को आप फुल देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। शुरू करते हैं। ये है बूट स्टोन 1500। इसके ऊपर साइड है पावर बटन, वॉल्यूम माइनस बटन, प्ले बटन, वॉल्यूम माइनस प्लस बटन। ये दो अकूड़ा अटैच किया हुआ है। इसे खोला जा सकता है, इसके थ्रू कैरी करा जा सकता है। अच्छा, हम इसे साइड करते हैं, उसके बाद रिव्यू करते हैं। यहाँ पर बोट का लोगो है, बढ़िया सा बोट लोगो। इसके ऊपर आप जो देख पा रहे हो नेट तरह सा नेट, ये क्लॉथ से बना हुआ है। क्लॉथ है ये, वो स्टील या आयरन वगैरह नहीं है, एल्युमिनियम। ये क्लॉथ है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है, बहुत ही जल्द सफाई हो जाता है, जंग गिरने का कोई दिक्कत नहीं है। इसमें दो 20-20 वाट का स्पीकर दिया हुआ है, इधर एक इधर एक, और दो साइड में दो बूफर, बेस बूफर बोट लोगों के साथ आपको दिखाई दे रहा है। ये वाटर प्रूफ है, IP6 के साथ वाटर प्रूफ है। इसके हम अब बैक साइड में आ जाते हैं। बूट स्टोन 1500 का ये बोट का लोगो फिर से दिया हुआ है। नीचे के साइड मॉडल नंबर दिया हुआ है स्टोन 1500। स्पीकर कितना मेगाहर्ट्ज में चलता है वो मेंशन किया हुआ है। इनपुट चार्ज 5.2 वोल्ट, 4000 mAh बैटरी, ये भी दिया हुआ है। इसके साथ इसमें चार्ज होता है, टाइप सी के थ्रू चार्ज होता है, एंड ऑक्स केबल एंड USB पोर्ट। हम 1 साल इसे यूज कर चुके हैं। 1 साल यूज करने के बाद थोड़ा थोड़ा दाग आ चुका है। हमारा स्टोन 1500 में स्क्रैच आ चुका है थोड़ा थोड़ा। जब इसको खरीदे थे उस टाइम इसको फुल चार्ज करने के बाद 10 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप दे रहा था। लेकिन टाइम जैसे बीतते गए अभी ये फुल चार्ज में 6 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप दे रहा है। यही हमारा प्रॉब्लम दिखा रहा है बूट स्टोन 1500 का। लेकिन साउंड क्वालिटी जैसे था वैसे ही है, बढ़िया, बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी है बोट का। हम आपको सुना के भी दिखाएंगे, इसका साउंड टेस्ट भी करा के दिखाएंगे। साउंड टेस्ट करने से पहले वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना कर ही देना। हम अभी स्टोन 1500 को ऑन करते हैं। LED बिलिंग हो रहा है। You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. अब हम इसे ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। You're now connected to Stone 1500. अभी 70% बैटरी चार्ज है इसमें। हम अभी इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट कराएंगे आपको।